तो सभी भाइयों को राम राम। हम फिर लेके आ गए हैं आप सभी के लिए एक और जबरदस्त वीडियो। तो आज हमारे पास आई है स्विफ्ट डिजायर, जिसके अंदर हम लगा रहे हैं साउंड प्रूफ डंपिंग सीटें। तो भाइयों, इसे गाड़ी में कहाँ और क्यों लगाते हैं और इसे लगाने के क्या बेनिफिट्स हैं, तो इसके बारे में हम चलो बात करते हैं। तो इसे गाड़ी में हम कहाँ लगाते हैं? तो हम इसे गाड़ी के दरवाजों में, डिग्गी में, रूफ में लगाते हैं। और इसे क्यों लगाते हैं तो और इसके क्या बेनिफिट्स है, चलो हम बात करते हैं। तो इसका पहला बेनिफिट है, गाड़ी के केबिन के अंदर शोर कम होता है और बाहरी शोर जैसे सड़क और केबिन के अंदर आवाज आना कम हो जाता है और कंपन भी कम करता है, जिससे केबिन शांत और अधिक आरामदायक हो जाता है। और दूसरा बेनिफिट है कि आपकी गाड़ी का तापमान नियंत्रण होता है। जैसे कि आप धूप में गाड़ी खड़ी रखते हो तो गाड़ी आपकी बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है, तो इसे लगाने से आपके तापमान भी कंट्रोल होगा और आपकी गाड़ी के दरवाजों में आवाज आने भी बंद हो जाती है। जिससे कि किसी की गाड़ी की अगर रोड पे चलती है तो आवाज करते हैं दरवाजे, तो वो आवाजें आने भी बंद हो जाएगी। तो ठीक है भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। और ऐसे ही गाड़ियों से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को